तो वैसे तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि आज क्या करने वाले हैं, लेकिन फिर भी मैं बता दूं कि आज अपन जो ओल्ड मॉडल वाले बुलेट होते थे, जो सीआई इंजन वाले, उनके जैसा साउंड बनाने की कोशिश करेंगे नए मॉडल वाले बुलेट में। तो आपने अगर देखा होगा कि पुराने जो बुलेट होते थे, जो मतलब कास्ट आयरन इंजन वाले, जो पुराने मॉडल वाले, जिनमें मतलब राइट साइड में गियर होते थे, वो वाले बुलेट, तो उनका मतलब एक साउंड ऐसा होता था कि मतलब फील होता था एकदम, मतलब आदमी को अच्छा लगता था, चलाने वाले को भी और जहाँ से बाइक निकलती थी वहाँ से भी। तो उनका साउंड अगर आपने देखा हो तो मतलब ना तो ज़्यादा लाउड होता था, लेकिन साउंड जितना भी आता था मतलब प्यारा आता था। तो उस टाइप का जो साउंड बनाने की अपन आज कोशिश करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि मतलब कैसे क्या करना है कि वो वाला साउंड आपको लगभग मिल ही जाएगा। तो पुराने बुलेट वाला जो साउंड होता है, मतलब उसको सुन के ऐसा लगता है कि अभी जिनके पास नए मॉडल वाले बुलेट हैं, उनका मन करता है कि काश अपने बुलेट का भी ऐसा साउंड होता। तो उनमें से एक मैं भी हूँ, क्योंकि मुझे भी वो वाले बुलेट का साउंड पुराने मॉडल वाले का बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मुझे भी ये चाहिए था। तो अगर आपको ओल्ड मॉडल वाला बुलेट का साउंड चाहिए ही, तो वीडियो को मतलब पूरा एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप करने की कोशिश मत करना, नहीं तो कोई भी चीज़ छूटी तो आप मतलब बोलोगे कि यार बात बैठी नहीं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को कुछ बातें जाननी ज़रूरी है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मतलब जिस साउंड की मैं बात कर रहा हूँ, वो साउंड आपको ओनली रॉयल इनफील्ड के 3 ही बाइक हैं, जिनमें है एक तो बुलेट स्टैंडर्ड, उसके बाद दूसरा है इलेक्ट्रा बुलेट और तीसरा है क्लासिक। इन तीनों ही मॉडल में आपको ये साउंड मिल सकता है। इसके अलावा जो भी मॉडल हैं उनमें आपको ओल्ड बुलेट वाला साउंड नहीं मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं दूसरे चीज़ की। अगर आप सोचते हो कि जो मतलब वो राउंड बैंड फ्री फ्लो लगा के और वो मिनी पंजाब लॉन्ग पंजाब का जो साउंड होता है वो फर फर वाला, तो मतलब वो साउंड अगर आप सोचते हो कि वो ओल्ड बुलेट वाला साउंड है, तो आप बिल्कुल गलत हैं। तो ये चीज़ें आपको जाननी ज़रूरी थी। तो बिना देरी करें वीडियो को करते हैं शुरू, और वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखना। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको एक काम करना है। ये जो बैंड देख रहे हो आप, ये जो आप बैंड देख रहे हो, ये सभी की बाइक में होगा ही सही। तो ये जो बैंड है दोस्तों, ये आता है एक तो मतलब मोटी साइज़ का आता है, और इसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है, इसका कलर वगैरह भी चेंज नहीं होता है। तो इसमें जो यहाँ पे फ़िल्टर आते ही हैं, आपको पता ही होगा, यहाँ पे फ़िल्टर आते हैं, जो कि BS3 में भी आता है, BS4 में भी आता है और BS6 में भी आता है। तो आपको सबसे पहले तो एक काम करना है, ये बैंड खोलना है, और बैंड को खोल के किसी मतलब गैस जो वेल्डिंग वाला होता है, गैस वेल्डिंग वाला, उसके पास लेके जाना है, और इसकी जो जालियाँ होती हैं यहाँ की, वो जालियाँ निकलवानी है। ये जालियाँ मतलब बिल्कुल फ्री करनी है आपको। अब आप बोल रहे होंगे कि इसको फ्री करने से अच्छा है कि हम एक राउंड बैंड ही ले लें, जो कि बिल्कुल फ्री फ्लो होता है। तो दोस्तों राउंड बैंड अपन को यूज में नहीं लेना है, क्योंकि उसमें जो बैंड होता है वो आता है एक तो इससे पतला, इसकी मतलब जो मोटाई देख रहे हो आप, वो आता है इससे पतला, और वो होता है राउंड। तो उसमें मतलब एयर का इतना प्रेशर होता है, मतलब इतना ज़्यादा, तो मतलब उससे साउंड बैठ ही नहीं पाता, उससे मतलब हवा बहुत ज़्यादा आती है उस बैंड के अंदर। तो मतलब अपन जो पीछे जो साइलेंसर यूज करेंगे, उसमें मतलब इतनी ज़्यादा एयर आती है, मतलब उसको ओवर हो जाती है वो एयर, तो वो मतलब साउंड बैठ नहीं पाता है उसमें। तो ये जो बैंड होता है, अगर अपन, सबसे बेटर है कि जो कंपनी वाला बैंड है, इसके अगर फ़िल्टर निकलवा लें, जो कि गैस वेल्डिंग वाला आराम से निकाल देगा, तो ये सबसे बेटर रहेगा। अगर फिर भी आपको मानते हो कि मतलब कंपनी वाली चीज़ को मैं बिगाड़ना नहीं चाहता हूँ, तो फिर इसी शेप का, मतलब जो कंपनी वाला अपना बैंड है, इसी शेप का मतलब फ्री फ्लो बैंड आता है एक, जिसके मतलब लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा बैंड का, अमेजोन से आप जाके खरीद सकते हो। इसके बाद ये काम तो अपन ने कर लिया, मान लो इस बैंड की अपन ने जालियाँ निकलवा ली, या फिर मतलब राउंड बैंड तो अपन को यूज करना ही नहीं है, मेन चीज़ तो ये है। या फिर अपन ने इसी शेप का फ्री फ्लो बैंड ले लिया, उसको कर लेंगे सबसे पहले बाइक में फिट। मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखा देता दोस्तों, लेकिन आपको पता है मेरी बाइक में यहाँ पे प्रॉब्लम हो रखी है हेड की, इस नट को खोलने वगैरह से, इस वजह से मैं नहीं बता सकता। उसके बाद अपन को लेना है पीछे मतलब इंदोरी साइलेंसर, नाम सुना ही होगा आपने, जिसको मतलब शॉर्ट बॉटल के इंदोरी साइलेंसर बोलते हैं। इंदोरी में भी दोस्तों बहुत सारे साइलेंसर आते हैं, जिनमें कि ग्लास वूल हो गया, बहुत सारी आते हैं मतलब अलग अलग ब्रांड के, लेकिन अपन को लेना है के इंदोरी साइलेंसर, जो कि ये के इंदोरी साइलेंसर है। ये जो आप पत्ती देख रहे हो, इस पर बेजिंग होती है पीछे की साइड के इंदोरी की। तो ये 3 फिल्टर वाला साइलेंसर है, जो कि आपको शोरूम वाले भी दे देंगे, या फिर मैं लिंक दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जाके खरीद सकते हो। तो ये फ्री फ्लो नहीं है साइलेंसर, इसमें 3 फिल्टर है, आप देख सकते हो, ये बिल्कुल फ्री फ्लो नहीं है। फिर उसके बाद आपको ये बैंड अपन चेंज कर लेंगे। बैंड चेंज करने के बाद आपको पीछे साइलेंसर लगाना है इंदोरी, जिसको अपन के इंदोरी बोलते हैं, और 2 फिल्टर वाला नहीं, 3 फिल्टर वाला अपन को साइलेंसर पीछे लगाना है।
तो दोस्तों मैंने जो चीज़ें बताई वो आपको करनी है। और मेरी बाइक में मैंने जो कंपनी वाला अपना बैंड है इसको फ्री करवा लिया है, मतलब इसकी जालियाँ निकलवा ली है। और पीछे जो साइलेंसर है के इंदौरी इसमें इंसर्ट कर दिया है। और कुछ भी नहीं करना है आपको अपने बाइक के साथ, कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। बस आपको ये वाला बैंड लेना है, इसकी जालियाँ निकलवानी है और पीछे के इंदौरी साइलेंसर लगाना है, जिनके मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप खरीद लेना। अब बारी आती है साउंड की। अब सुनते हैं साउंड। तो सबसे पहले सुनते हैं बाइक की बीट कि कैसी आ रही है। तो बीट तो आ रही है एकदम परफेक्ट। थोड़ी सी अपन बीट और स्लो कर सकते हैं इसकी, तो अब और बीट स्लो कर दी है। अब आ रहा है बिल्कुल सीआई की तरह। अब लेते हैं थोड़ा सा। तो बताओ बना या नहीं बना पुराने बुलेट जैसा साउंड? लगभग वैसा ही साउंड मुझे तो लग रहा है। आप ईयरफोन लगा के सुनना, जब जाके आपको पूरा ओरिजिनल फील होगा। तो मेरे हिसाब से तो ये साउंड परफेक्ट मिल चुका है, मतलब सेम तो नहीं लेकिन लगभग मिल ही चुका है साउंड। अब लेते हैं एक राइड इसकी, और राइड लेते हुए सुनाता हूँ आपको इसका थंप। तो दोस्तों कैसा लगा साउंड? ओल्ड बुलेट जैसा आया या नहीं आया, बताना कमेंट करके। और साइलेंसर बैंड और पीछे वाले साइलेंसर का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप खरीद सकते हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक तो करिएगा ही, और साथ में सब्सक्राइब कर सकते हैं आप सपोर्ट करने के लिए।